नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है दिमाग के लिए। इसमें मैं आपको एक नया सिम्टम्स बताने जा रहा हूं जो आजकल बहुत पेशेंट आ रहे हैं इसके मेरे पास। जैसे कि आपके पैरों में आपके दर्द आना, झंझनाहट होना, कीड़ियाँ चलना, कीले चुभना, और ये आपके अंगूठे से लेकर आपका तलवा पूरा पैरों का, और ये ऊपर की तरफ ये जो है इसमें झंझनाहट होती है, और किन्हीं केस में दर्द भी होता है, और ये दर्द कमर की तरफ जाके सीधा ये सिम्टम्स जो है दिमाग में जाता है। और इसमें दिमाग में क्या सिम्टम्स आते हैं, जैसे कि दिमाग में झंझनाहट होना, चक्कर आना, दर्द रहना, या चलते हुए गिर जाना। और ये सिम्टम्स जो है दिमाग में सीधा दिमाग में जाता है, और किन्हीं के प्रॉब्लम्स आती है इसमें दिल में भी सिम्टम्स आ जाता है, जैसे कि दिल में दर्द रहना, और इसमें घबराहट होना और डर लगना। घबराहट जो होती है ये दिल से होती है, और डर जो आता है दिमाग में, इसका सिम्टम्स जो आता है इसमें बहुत बुरी तरीके से ऐसी परेशानी आती है जो बेचैनी बन जाती है, जब घबराहट और डर दोनों बन जाते हैं तो इसमें बहुत अजीब सी एक बेचैनी बन जाती है। और ये सिम्टम्स क्या होता है, इसमें आपके जो प्रॉब्लम्स है, ये पैरों में तो प्रॉब्लम्स है ही है, आपको दर्द आ रहा है, झंझनाहट हो रही है, और साथ ही साथ इसमें आपके दिमाग में भी सिम्टम्स आपका पूरी तरीके से आ जाता है, और ये बीच में बैक साइड भी दर्द बन जाता है इसमें। और जैसे कि चक्कर आना, आवाज़ें आना, ये भी इसमें सिम्टम्स आते हैं, जैसे कि कोई भी कुकर की सीटी की तरह आपकी आवाज़ आएगी। लेकिन ये सिम्टम्स जो आता है ये पैरों से सिम्टम्स दिमाग में गया है। इसमें जो सिम्टम्स आता है ये पैरों से आपका सिम्टम्स दिमाग में गया है, और इसमें टिनिटस की जो प्रॉब्लम आई है, और ये बहुत ही प्रॉब्लम इसमें बहुत तेज़ी के साथ बढ़ती है। 3 से 4 महीने लगते हैं और ये दिमाग को पूरा अपने चपेट में ले लेता है ये सिम्टम्स। और ये आवाज़ें आना कंटिन्यू, आपका जब भी आपका बीपी बढ़ेगा थोड़ा, तो आपका ये सिम्टम जो है तेज़ी के साथ आपका आवाज़ आएगा इसमें, और अजीब अजीब आपको इसमें लगेगा, क्योंकि ये जो सीटी बजती है इसमें जो आपके ये दिमाग में जो सीटी बजेगी, ये प्रॉब्लम्स जो होती है बहुत तेज़ी के साथ बढ़ती है, और बहुत तेज़ आवाज़ हो जाती है इसमें। आप इसको इग्नोर भी नहीं कर पाएंगे, आप चाहकर भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये आप जैसे सोने के लिए जाएंगे तो इसमें अधिकांश लोग क्या करते हैं, नींद की गोली का सेवन कर लेते हैं। जो जेंट्स होते हैं वो ड्रिंक का सहारा ले लेते हैं, जो नहीं करना चाहिए। ना ही इसमें आपको कोई नींद की कोई टैबलेट्स लेनी चाहिए, ना ही कोई इसमें आपको कोई भी ड्रिंक्स नहीं करनी चाहिए, कोई शराब का सेवन इसमें आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इससे आपको बचना है, और जितना आप बचेंगे इन चीज़ों से उतना आपकी ये सिम्टम्स जो हैं थोड़ा आपको प्रॉब्लम तो करेंगे, लेकिन उसको आपको इग्नोर करना चाहिए जब तक आपके पास दवाई नहीं आती, या दवाई आपके पास सही दवाई नहीं पहुंचती है, क्योंकि एलोपैथिक जो इसमें ट्रीटमेंट करते हैं उसमें कुछ होने वाला नहीं है। बहुत लोग इसमें एलोपैथिक दवाई करते हैं जिसमें 1% भी लाभ नहीं होता, और कुछ लोग क्या करते हैं, अपने आप ही होम्योपैथिक पे चले जाते हैं। तो होम्योपैथिक पे आपको जाना नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें सिम्टम्स जो है आपके और तेज़ी के साथ बढ़ेंगे। क्योंकि होम्योपैथिक में जो आप साल्ट लेते हैं, जो मेडिसिन होती है उसमें जो आप लेते हैं, उससे क्या होता है, आपकी जो प्रॉब्लम्स है वो तेज़ी के साथ बढ़ती है, सिम्टम्स उसमें कभी भी ठीक नहीं होता। और होम्योपैथिक का जो सिम्टम्स एक बार बढ़ गया, ये बहुत देर में जाके काबू में आता है। इसमें हम आपको दवाई देते हैं, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर चल रहा है, इसमें आपको पूरी डिटेल्स मिलेगी,
आपको इसमें ऑनलाइन का आपको कैसे दवाई मंगाना है, क्लिनिक पे कैसे आना है, पूरा एड्रेस दिया हुआ है। आप क्लिनिक पर आकर दिखा सकते हैं। और ऑनलाइन आपको दवाई मंगानी है, ऑनलाइन मंगाइए, आपके घर पर ही दवाई पहुंचेगी और कोई भी इसमें आपको प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। जो आप ऑर्डर करेंगे दवाई वो निश्चित तौर पर आपके घर पर पहुंचेगी और इसमें आपसे कांटेक्ट इसमें किया जाएगा बार बार। आपके पास जब दवाई चलेगी तो हम इसमें फ़ोटो भेजते हैं, जो आपका कार्टून्स होता है जिसमें आपकी दवाई होती है, जो पैकेट होता है। जब आप उसको एड्रेस को ओके करेंगे तभी यहाँ से दवाई चलती है और इजीली दवाई आपके पास पहुँचेगी। और हमारी दवाई का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और इसमें जैसे ही आप दवाई लेंगे 40 से 50% आपको इसमें लाभ मिलेगा 1 महीने में ही। और किन्हीं के अगर सिम्टम्स कम है तो आपको 60 से 70% भी लाभ मिल सकता है और दवाई का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा, जो लोग इंग्लिश मेडिसिन लेते हैं उनको जो है 1 से 1.5 महीने तक ही लें, ज़्यादा ना लें, बचें। और जितना आप इसमें इंग्लिश मेडिसिन से बचेंगे आपकी प्रॉब्लम्स बहुत तेज़ी के साथ हल होगी और बहुत अच्छी इसमें आपकी जो सिम्टम्स हैं उसमें रिकवरी बहुत अच्छी तरीके से होगी। क्योंकि बहुत लोग ऐसे आते हैं कि 4-5 साल तक दवाई खा के आते हैं। तो यहाँ पर आपको अपने आप को आपको बचाना है, इंग्लिश दवाई का सेवन नहीं करना है। मैंने आपको लक्षण बता दिए हैं, अब मैं इसमें आपको परहेज बता दूं। चावल, खटाई, अंडा, नॉनवेज, शराब, कोई भी प्रकार का नशा, सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू या कोई भी सुल्फा, भांग, कोई भी और भी जो अन्य प्रकार के नशे हैं वो आप इसमें सेवन नहीं कर सकते। और ख़ास तौर से आपको बताने जा रहा हूँ, नींद की टैबलेट्स जो लेते हैं वो उनको नहीं लेनी है। क्योंकि इसमें मैं आपको सिम्टम्स बता दूं, जिनको ये प्रॉब्लम्स आती है, जो नींद की गोली लेते हैं सो तो जाते हैं वो, और बहुत से ऐसे होते हैं कि वो ज़्यादा पावर की लेते हैं तो उसमें आपका हार्ट की प्रॉब्लम्स भी आ जाएगी। और दूसरा आपका सर जो है, ये नसें जो हैं आपकी सुन्न हो जाएंगी। ये नसें जो होती हैं एक तो वैसे ही पहले कमज़ोर हो चुकी हैं जिनको ये सिम्टम्स होते हैं, और वो ऊपर से आप नींद की टैबलेट्स और ले लो तो नसें जो हैं आपकी ये सिकुड़ जाएंगी, इनमें ड्राईपन आ जाएगा, फिर ये सूख जाएंगी। सूखने के बाद क्या होगा, ये नसें मर जाएंगी। उसके बाद फिर आपका और ट्रीटमेंट चलेगा। जो ये नसें सूखने का जो सिम्टम्स है, इसका तो पूरी दुनिया में इलाज नहीं है। कोई भी एलोपैथिक इंग्लिश दवाई जो होती है, अंग्रेजी दवाइयाँ, इनमें कोई भी इसका इलाज नहीं है। और इसमें भी हम ट्रीटमेंट करते हैं नसें सूखने का, क्योंकि नसें भी सूख जाती हैं इसमें। और इसमें आपको जितना आप इंग्लिश दवाई से बचेंगे उतना आपको इसमें जल्दी आपको लाभ होगा। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जो मैंने आपको परहेज बताया है इस पे रहना है। और बाहर की कोई भी जंक फूड, कोई भी आप घर में मसाले जिस पर एक्सपायरी है, या कोई भी केमिकल्स की कोई भी कोल्ड ड्रिंक्स नहीं आपको पीनी है। यहाँ पर अपने आप को बचाना है। नींबू बिल्कुल नहीं लेना। दही लें तो ताज़ी दही लें, मीठी दही लें, जो ताज़ी बनी हुई है वो आप खा सकते हैं। अगर खट्टी दही है तो उसका सेवन आपको नहीं करना है। और ये मैंने आपको परहेज बता दिया है। अब मैं इसमें खाने का आपको बताने जा रहा हूँ आपको क्या खाना चाहिए। 8 से 10 सब्जी के अलग अलग प्रकार के ग्रीन पत्ते लो। पत्ता गोभी बिल्कुल मत लेना हो, क्योंकि उसमें कीड़ा होता है। इसमें आपको 8-10 पत्तियाँ ले लें, अलग अलग 10-10 ग्राम। सुबह मॉर्निंग में आप इसको सिलबट्टे पर पीसिए या ड्रायर कीजिए। सिलबट्टे पर पीसेंगे नेचुरल आएगा, वो ज़्यादा अच्छा है। और इसको आप पानी डालिए और 1 कप आपका पेस्ट बन जाएगा गाढ़ा। उसी में आपको 1 कप तेज उबलता हुआ पानी डालना है और उसमें आपको कुछ नहीं डालना, ना ही कोई नमक डालना है, ना ही कोई मसाला डालना है। और उसको आप एक बार आपको ऊपर मिलाना है, मिक्स करना है, ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि पानी ठंडा हो जाएगा। जितना आप गरम पिएंगे उतना आपको इसमें लाभ होगा, पूरी बॉडी को ब्लड बनेगा और आपके सिम्टम्स इसमें जो हैं, जो बढ़ रहे हैं, और ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे, रुक जाएंगे। आपको इसमें लाभ होगा। और इसमें आप जिनको प्रॉब्लम्स है, इसमें मैं आपको तेल भी बता देता हूँ। जैतून का तेल, नीम का तेल, और इसमें मिलाइए। ये 50-50 ml तेल ले लीजिए और 50 ml ले लो बादाम रोगन शरीन, इसमें मिला लो। 3 तेल मिक्स कर लो और इसको आप जो है हल्के हल्के हाथ से पैरों की, आपके बैक में दर्द हो रहा है या आपके सर में जो प्रॉब्लम्स है
वहाँ पर आप हल्का हल्का से मालिश करके कॉटन के कपड़ा लो, सिकाई सूखी सिकाई करनी है। अधिकांश लोग क्या करते हैं, गीली बोतल ले लेते हैं पानी वाली कि जिससे कर लिया हमने, तो वो इजीली तो हो जाती है लेकिन प्रॉब्लम्स ठीक नहीं होती है। सूखी सिकाई करनी है आपको, और आपकी ये सिम्टम्स जो हैं आपको इसमें आराम मिलेगा और आपको काफ़ी इसमें आपको अपने आप को रिलीफ महसूस करोगे। और इसमें जो आपको जो चक्कर आते हैं, जैसे आप ये लेंगे, जैसे ग्रीन सब्जी खाएं और कोई भी तला भुना ज़्यादा ना खाएं। ग्रीन सब्जी की जो आप सब्जी बनाएं वो पतली सब्जी बनाएं, गरम मसाला बिल्कुल ना डालें, हल्के मसाले डालें, धनिया डाल लो, नमक मिर्च डाल लो, लेकिन गरम मसाला बिल्कुल ना डालें, क्योंकि इसमें आपका प्रेशर आएगा। जैसे ही आप कोई गरम चीज़ खाएंगे प्रेशर आएगा, तो इसलिए गरम मसाले का तो इसमें निषेध है। बिल्कुल गरम मसाला आपको नहीं खाना चाहिए। और इसको आप जो है सब्जी को आप लिक्विड जितना आप पिएंगे उतना आपको इसमें लाभ मिलेगा, क्योंकि लिक्विड सब्जी होनी चाहिए। या दाल ले रहे हैं, बहुत पानी वाली दाल लें, अच्छा है आपके लिए। रोटी, इसमें 1-2 रोटी खाएं, ज़्यादा ना खाएं। फल खाएं, चीकू, लीची, और इसमें आप अनार, 3 चीज़ का सेवन ना करें। और कोई भी आप फल फ्रिज के अंदर रखा हुआ ना खाएं, बाहर रखा हुआ खाएं। सर्दियों में फल अगर आप खा रहे हैं तो उसको गर्म पानी में डाल लें, तो वो गुनगुना हो जाएगा, तब खाएं। तो आपको इसमें बहुत लाभ मिलने वाला है, जो मैंने वीडियो बनाई है। जिनको ये प्रॉब्लम्स है, क्योंकि जो पैरों से सिम्टम्स दिमाग में जा रहे हैं, कुछ जो इसमें सिम्टम्स आते हैं बहुत ही खतरनाक सिम्टम्स होते हैं ये, क्योंकि ये 2 महीने में ही सिम्टम बन जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है इसमें। जिनके पैरों से सिम्टम्स दिमाग में जाते हैं, और दिल में 100 में से 20% लोगों के जाता है, 80% लोगों के दिमाग में ही जाता है। इसलिए आपको डरना भी नहीं है ज़्यादा, क्योंकि दिल में केवल 20% लोगों के ही आता है, वो भी हल्का सिम्टम्स आता है, दर्द रहता है, घबराहट हो जाती है, यही सिम्टम्स आता है, इससे ज़्यादा सिम्टम्स नहीं आता है। तो यहाँ पर आपको अपने आप को बचाना है, और ये परहेज़ जो मैंने बताया ये आपको करना है। क्या खाना है, क्या पीना है, और कैसे आपको चलना है। कुछ लोग क्या करते हैं, इसमें योगा करना शुरू कर देते हैं कि योगा से हम ठीक हो जाएंगे। तो यहाँ आपको योगा बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि यहाँ पर अगर आप योगा करते हैं इस प्रॉब्लम में, कोई भी प्रॉब्लम दिमाग की, इसमें आपको योगा बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि आपके सिम्टम्स इसमें तेजी के साथ बढ़ेंगे। कोई भी योगा नहीं करना है इसमें, आपको योग से आपको बचना है जब तक आप ठीक नहीं होते। जब आप ठीक हो जाएं तो योग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैंने आपको पूरे सिम्टम्स बता दिए हैं इस वीडियो में। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूँगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को फ़ायदा पहुँचे। नमस्कार। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया, देश में ही नहीं विदेशों में भी। हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।